कुरान पाक की 8 खूबसूरत बातें जो हर मुसलमान को पता होनी चाहिए। इस वीडियो को आगे शेयर जरूर करें। नंबर 1, कुरान पाक हमारे प्यारे नबी हुजूर अकरम पर नाजिल हुआ। नंबर 2, कुरान पाक को पूरा नाजिल होने में 30 साल लगे। नंबर 3, कुरान पाक में 30 सिपारी हैं। नंबर 4, कुरान पाक में 114 सूरतें हैं। नंबर 5, कुरान पाक में 7 मंजिलें हैं। नंबर 6, कुरान पाक में 14 सजदे हैं। नंबर 7, कुरान पाक में 540 रुकू है। नंबर 8, कुरान पाक में 6666 आयतें हैं। दोस्तों, अगर आपके पास थोड़ा सा भी टाइम है तो कमेंट में सुभान अल्लाह जरूर लिखें।